तो चलिए फाइनली आ जाए ये मतवाली होटल का मटन खाने के लिए। और ये देखिए मटन का प्लेट लग रहा है। तो भैया कौन सा प्लेट लग रहा है अभी? मटन चावल आएगा मटन चावल। तो ये कितने का प्लेट आएगा? 150। 150 का। इसमें आया ये 2 पीस मटन, ये देखिए चर्बी, ये आ गया चर्बी, ऊपर से जाएगा राइस में। अच्छा चावल में। तो कितना मटन अभी बना है ये? ज़्यादा नहीं बना, 5-6 किलो बना है, सावन है। अच्छा सावन में 5-6 किलो। ऐसे कितना बनता है एक दिन का? 15-20 किलो। 15-20 किलो। वाह। तो एक बार फिर देखिए ये प्लेट लगना शुरू हो गया और ये जा रहा है मटन। ओह ये और ये